अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, चैनल सेल फॉर सेल पर आपको खुशामदीद। नाजरीन, आप गुजारिश है कि अगर आप चैनल पर पहली मरतबा आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ लगे बेल के निशान को दबाकर आल को मुंतखब कर लें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। नाजरीन नोट फरमा लें, चैनल सेल फॉर सेल पर दिखाई जाने वाली तमाम वीडियोज़ मुख्तलिफ व्हाट्सएप ग्रुपों और वेबसाइटों से ली जाती हैं, लिहाजा लेन देन अपनी जिम्मेदारी पर करें। हम आपके किसी भी किस्म के लेन देन के जिम्मेदार नहीं हैं। और नाजरीन, अगर वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक, कमेंट और शेयर कर दिया करें ताकि हमारी हौसला अफजाई हो सके। शुक्रिया। मैसी फर्गूसन 240 मॉडल 1988। इंजन गेयर हिस्सा अच्छा है। इंजन 12 आने हैं। इंजन में से हल्की गैस आ रही है। चारों टायर नए हैं। उकाड़ा का नंबर है। बाकी कंडीशन आपके सामने है। डिमांड वीडियो के आखिर में बताई जाएगी ताकि आप ट्रैक्टर की मुकम्मल कंडीशन देख लें। डिमांड 7.5 लाख है। फाइनल 7 लाख का मिल जाएगा। राब्ता नंबर डिस्क्रिप्शन में मौजूद है।